तरीके से मार के नहीं ओपन करना और मार के नहीं टाइट करना। स्पॉकेट शाफ्ट देखे तो चूहे का तरको है। हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आरवान इमरान। एफजेड बाइक आके तीसरे जगह आके इंजन ओपन करके ट्रबल है बोल के रिपेयर करे, बोर भी आके नया बोर चेंज करे इस बाइक को आके, फिर भी इंजन में साउंड आके स्मूथनेस नहीं करो बोल के कस्टमर लेने गए। देख सकते हो साउंड आके। इस बाइक को बोर नया डाले और फुल बोर करेगा बोले। इस बाइक को फर्स्ट आके मेन पॉइंट क्या रहा बोले तो फर्स्ट आके क्रैंक को नई चक्कर लेके खाली बोर एक चेंज करेगा बोले कस्टमर। फिर एक बार हम फिरने के बाद आके फिर को क्रैंक में साउंड आ रहा है बोल के फिर क्रैंक आके रिपेयर करेगा बोले कस्टमर। ये हैदराबाद में आके मैकेनिक आके आपको 3 बार ओपन करके इंजन को सेट करे और नए बोर में भी पिस्टन के रिंग्स भी आके चेंज कर डालेगा बोले कस्टमर आके। देख सकते हो एक दफ़ा होने की इंजन आके 3 दफ़ा ओपन करके सेट करे है तो भी कस्टमर को आके स्मूथनेस नहीं दिख रही है बाइक आके, इसलिए हमारे पास ले गए। देखेंगे हमें फर्स्ट आके इंजन को ओपन करेंगे। फिटिंग देख सकते हो फर्स्ट आके ओरिजिनल पैकिंग डाले रहो बोले तो सेम आके शोरूम की तरह दिखती इंजन आके, और फिटिंग भी आके ज़बरदस्त रहती। बोर पैकिंग आके इस तरीके से बाहर आ गई बोले तो मामूल पैकिंग डाले रहते हैं, और हेड गैस्केट में भी इस तरीके से गम लगा के डाल दे। ध्यान में रख ले, इस तरीके से गम आके नहीं लगाने का हेड गैस्केट को और बोर पैकिंग को, क्लच केस पैकिंग को। थोड़ा गलीज दिखता है वर्क आके, नीट से रहना और जुनून पार्ट डाले बोले तो इंजन आके परफेक्ट सेट हो जाती। फर्स्ट आके हमें ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आके सेट करेंगे इंजन को। इंजन सेट करने के बाद आके शोरूम से किस तरह बाइक आके स्मूथनेस खेलती कि उसी तरह सेट करके देंगे हमें कस्टमर को। इस बाइक आके हैदराबाद से हमारे पास आई है। फर्स्ट आके ऑयल निकालेंगे। देख सकते हो ऑयल की हालत तो बिल्कुल ख़राब हो गई। इंजन काम करने के बाद आके इतना ग्लिस नहीं होता ऑयल आके। 20 दिन हुआ अरे बोले। क्लच एडजस्टमेंट देखो पूरा लॉक कर डाला। क्लच बेल थोड़ा भी प्ले हो रहा बोले तो क्लच बेल सेटिंग करा लेना पड़ता। इस तरीके से प्ले नहीं होना क्लच बेल, रनिंग में और ज़्यादा आता है बेल का साउंड आके। देखो भाई ऐसे बेकार काम हम पूरे कर डालते हैं। छन्नी लक को राड लक को मार डाल के क्या नेट को ओपन करती हैं। ऐसा नेट को ओपन करिए बोले तो स्मूथनेस नहीं आती बाइक को। ध्यान में रख लें, स्टॉपर लगा के क्या नेट को ओपन कर लें। इस तरीके से मार के नहीं ओपन करना और मार के नहीं टाइट करना। चिंदी चोर काम दिखता है यार भाई। क्लच का स्टॉपर का तो ऐसा होता भाई, ऐसा स्टॉपर लगा ले को, सपोर्ट लगा ले को, क्या 19 की बिट डाल को ओपन करे तो ओपन हो जाता आसान से। क्या काम है मार के ओपन करे तो यही नहीं गया, डई भी मार कर जाती और इंजन में के बेरिंग्स भी आके आउट आया के गज़ करने का चालू हो जाता साउंड आके। ध्यान में रख ले हो, इस तरीके से मार को नहीं ओपन करो, स्टॉपर लगा लेके नेट्स को ओपन कर लेना पड़ता। अरे यार हेड गैस कटों को इस तरीके से गम डाले रहो बोले तो क्या है ऑयल सर्कुलेशन होना ना को इंजन आको लौड़े लक्को चले दी। क्या पैकिंग आंको हेड गैस कट को आको गम्मा नहीं डालने का। नया बोरो देख सकते हो, रिंगान चेंज करेंगे रहो बोले बोर में लकीर मार डाले। अभी खाली है जो ना वो फोन नवी खोल को आने जो ऐसा चीज करो अभी कार्बन जमा है ना 8वां इसमें
नंबर तल्लू पैकिंग आया तो पैकिंग आपको ऊपर से गम हो सीखा करा नहीं भजना करा ना फुल इंजन गया से टाइमिंग चेन बोल दी फुल इंजन करा जना इस पैकेट का शाफ्ट बदला सकता नहीं देखो इच्छा ना उड़वाया कहीं का है कहीं का इसमें फिरती है हाँ आगे चले एक से दो टाइम गाड़ी उड़ाया तो खाली पैकेट फिरती है वो फुल बोर करो बोला 5 मिनट में मुकर ले तेलंगाना में ऐसा भी करती इंजन रिपेयर हाँ फुल इंजन रिपेयर करो बोला क्या क्रैंक भी आके आउट है स्पाकेट शॉप देखे तो चुभे का तरको है के काम बाय छोटा सलाह देना काम आने का तो करूँ नहीं तो नहीं ये गाड़ी में इंग्लिश कमा एक करना नहीं बोला ना ओपन आने का आता नहीं तो नहीं करना एक जन तरफ से नहीं पूरे यहाँ बैठ जाम हाँ तो ये मैकेनिक वैसा चूने वैसा चूने वैसा चल रहे हाँ फुल इंजन करा करो बोला बेरिंग है नहीं गया बदलाया नहीं देखना खाली इंजन ओपन करा सो लगाया हाँ पुरानी बेरिंग हो पुराना राड गम एक नहीं है बैलेंसर बदला बैलेंसर को सब आया बैलेंसिंग राड चेंज करा रहा बोला था हाँ इससे बोलती क्या इंजन को लवड़े लगाना क्या क्रैंक भी एक रहा नहीं हाँ बाकी शाफ्ट डाला खाली गम एक लगा डाला सब जो फुल इंजन कर डाली हो रोबल डाला तो भाई मैं क्या नहीं काम करता हूँ वर्जन में क्रैंक बदले तो ऐसा साउंड आता साउंड घेता था क्रैंक देख प्ले देखो बेरिंग का साउंड देखो बेरिंग का साउंड देखो बेरिंग पुराने क्रैंक पुराना हाँ बोर एक नया वो है का काम कराया कि ना खाली सिलेंडर वाला लगी मालूम